हेलो दोस्तों। क्या आपके रेडमी फ़ोन में भी जो है साउंड की प्रॉब्लम आ रही है? आप कोई भी ऐप एप्लीकेशन ओपन कर रहे हैं उसमें आपको साउंड नहीं देखने को मिल रही है। आप कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं उसमें भी साउंड या तो बहुत ज़्यादा कम आ रही है या तो आ ही नहीं रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टोटल 3 सेटिंग्स बताने वाला हूँ, जिन सेटिंग्स को अगर आपने कर लिया तो उसके बाद आपकी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो फिक्स होने वाली है। बस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी के टाइम पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये जो प्रॉब्लम आ रही है वो रेडमी के फ़ोन्स में आ रही है। तो आपकी नंबर 1 सेटिंग क्या रहने वाली है? आपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा जहाँ पे कनेक्शन, कनेक्टेड डिवाइस, मोड एंड रूटीन के नीचे आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपने सिंपली साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर देना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग रहने वाली है, मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर आप देखेंगे सी हाउ लॉन्ग टू कीप योर फोन म्यूटेड बिफोर टर्निंग टू ए प्रीवियस साउंड मोड वाइब्रेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं समटाइम क्या होता है। आप ऊपर से स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं म्यूट है, यानी कि आप देखेंगे यहाँ पर साइलेंट मोड हो जाता है या म्यूट मोड हो जाता है। तो आपने इसको साउंड मोड पे यहाँ से सेलेक्ट कर देना है। नंबर 1 छोटी सी सेटिंग थी, यहाँ से कर देनी है। उसके बाद आप नीचे आएंगे वॉल्यूम वाले सेक्शन पर, इस पर आपने क्लिक करना है। तो इसमें क्या है, आपने मीडिया वाला जो भी नोटिफिकेशन वाला सभी वॉल्यूम जो है वो आपने फुल कर देने हैं। सभी को जो है आपने फुल पे रखना है। ये हो गई नंबर 2 की सेटिंग। नंबर 3 की सेटिंग जो मैं आपको बताऊंगा, आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेपरेट ऐप साउंड। अगर आपके पास कोई और फोन है, आपके फोन में हो सकता है एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप्स होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे। मैं आपको बता दूंगा ये मतलब क्या है। प्ले मीडिया साउंड फ्रॉम एप्स यू सेलेक्ट ऑन सेपरेट ऑडियो मीडिया। इसमें क्या होता है, अगर आप इसको सिंपली ऑन कर देंगे तो आपकी कोई भी एप्लीकेशन है दोस्तों, जैसे मान के चलो किसी एप्लीकेशन की साउंड जब मान के चलो यूट्यूब पे आपने कम रखी होगी, उसमें जो है आपकी साउंड नहीं आएगी। किसी में जो है ज़्यादा होगी तो उसमें आपको दूसरे में ज़्यादा होगी, वैसी वो नॉर्मल में नहीं आएगी, यानी कि डिसबैलेंस रहेगा। आपने सिंपली इसको ऑफ कर देना है। इसको ऑफ करने के बाद आप सिंपली बैक आ जाएंगे सेटिंग में। तो आपने यहाँ पर ढूंढ देना है एसेसिबिलिटी। एसेसिबिलिटी में आना है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं एसेसिबिलिटी में, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हियरिंग एनहेंसमेंट पर आपने क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा म्यूट ऑल साउंड। ये आपके फोन में ऑन होगा। आपने सिंपली इसको क्या है ऑफ कर देना है। ये ऑफ करने के बाद आप बैक आएंगे और बैक आने के बाद सारी एप्लीकेशन क्लोज करेंगे। दोस्तों इसके बाद आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करेंगे, आपकी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो फिक्स हो गई होगी। अगर अभी भी आपकी साउंड की प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई तो बहुत ही दुखित बात मैं आपको बता दूं कि आपके जो स्पीकर में प्रॉब्लम आ चुकी है, तो आपको नियर बाई सर्विस सेंटर में जाकर ये स्पीकर को चेक कराना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।